political parties who have contested the general election and won at least one seat in the said election. Since SIC did not contest the elections and did not win even a single seat in the general election, it cannot be considered as a political party in terms of Article 51(6)(d) and (e) and 106(2)(c) of the Constitution for the purpose of allocating the reserved seats. Learned Attorney General for Pakistan supports the contention of the Learned Council for the ECP. Both the Learned Council for ACP and the Learned AGP frankly concede that this is a case of first impression involving questions of constitutional law that have not been addressed by the court earlier. The above questions of allocation of reserved seats in the National and Provincial Assembly touch upon the foundational constitutional concept of a parliamentary democracy, that the voice of the electorate is truly reflected in the composition of the assemblies. Democratic mandate necessitates that the allocation of reserved seats enhances the representativeness of the electorate in the assembly and upholds the principles of fairness and transparency in the electoral process. It is paramount to prioritize the integrity of the election so that Parliament remains a true reflection of the will of the people. Therefore, leave to appeal is granted to consider, among others, the set questions. These appeals are to be posited for hearing. Yes. My Lord, who are the respondents? Sir. Tell us who the beneficiaries are. Yes. So, my Lord, there are two kinds of respondents. One are the political parties. First, tell us the beneficiary respondents. The beneficiaries. If your Lordship may see respondent number 2, 3. No, 2 is beneficiary to what extent? The additional seats have been allocated to them. 1 seat, 2 seat, how many? Okay. Sir, if your Lordship may then see, I filed a CMA 5208 of 2024. Yes. Page 2 of that CMA. Ji. Page 2. You have names, just tell us. No. 3 seats. Agar aap party affiliations dekh le. No, just tell us MQM will get 2 more seats, 1 more seat. Okay. Just tell us numbers. Okay. Your Lordship wants numbers. Sir, in total, the disputed seats are 77. National Assembly? No, National and Provincial. Can you break them down? Yes. National Assembly is 22. NA, G. And Provincial? Break down the Provincial. Provincial would be 55 there. Break them down? Yes. So 22 में पे women and the non-Muslim. Yes. So breakdown कर दें सबका. कर दें ना. Have you shown such breakdown somewhere? No, I've not shown, but I can give your Lordship. Yes, please do so. जी. So. वो देना सर. Book, I've attached all the notifications. Just which number bata dena. Ji, wohi main aapko massive document. Don't make us work so hard. No. We read them, don't worry. Bilkul nahi, sir. Sir, unless the other side contradicts, you will accept your statement. Nahi, I'm very grateful, sir. Your Lordship has always been very gracious. Sir, as far as... आप एक कुलीक कर सकते हैं ये काम अगर उनको पता है. नहीं सर मैं पर. अच्छा. Women is how many जी, National Assembly? Sir, National Assembly woman from Khyber Pakhtunkhwa is 8. 8. From Punjab, it is 11. This is National Assembly, sir. Sindh. And Sindh from National Assembly for women is 1.
बलूचिस्तान बलूचिस्तान में कोई डिस्प्यूट नहीं बिकॉज वी हैड नो प्रेजेंस इन द पार्लियामेंट इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी नहीं वहां तो असेंबली वहां तो रिजर्व सीट्स का है चलिए सो द डिस्प्यूट ओनली रिलेट्स टू थ्री प्रोविंशियल असेंबली नो वुमेन नाउ कम टू नॉन मुस्लिम्स यस नहीं ये नॉन मुस्लिम टू है ये 20 हुई ना ये तो लेडीज की जॉब नहीं ये मैंने आपको रिजर्व सीट्स नेशनल असेंबली वुमन तो वो 20 है जी अब मैं आपको वो दे रहा हूँ 20 बनते हैं दो रह जाते हैं नॉन मुस्लिम्स ये फिगर आपका करेक्ट नहीं है जी फैसल मेरे ख्याल में 19 है इफ अगर आप देख लीजिए जी 19 है जी ये 19 है सर ये तो 20 हुई ना नहीं नहीं ये 19 है जो मैंने आपको लिखवाया एक आपने ज्यादा बता दी कौन सा ज्यादा बता दिया आपने केपी की 8 बोली है पंजाब 11 नहीं नहीं 19 और एक सिंध बोली आपने 20 हो गई नहीं एक सिंध है ना 20 हो गई नहीं है जी सर ये मैं नोटिफिकेशन से बता रहा हूँ चले, तो चले आगे बढ़ते हैं असल में दो कौन से असल में इलेक्शन कमीशन में भी कुछ गलतियां की हैं कहीं 22 दिखाई हैं फिगर आप जी मैं इसलिए दोनों डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं मैं अब आ गया हूँ नॉन मुस्लिम तो पूरे पाकिस्तान का होता है ना जी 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 वो तो खैर ठीक है दो नेशनल असेंबली हो गई 10 है नॉन मुस्लिम 10 है नेशनल असेंबली में 10 नहीं डिस्प्यूटेड सीट्स की बात हो रही है डिस्प्यूटेड पेज 23 पे है चलिए दो हो गए अब आप लेट्स गो टू द प्रोविंसेस नाउ जी एक नोटिफिकेशन में सर ये 3 दिखाए हुए हैं ये उन्होंने इलेक्शन कमीशन ने सो देयर इज दिस कॉन्ट्रडिक्शन विद इन द इलेक्शन कमीशन 77 है या 78 आपके मुताबिक क्या है सर हमारे मुताबिक जो है ये 23 है लेकिन इलेक्शन कमीशन ने एक जगह 22 दिखा एक जगह 23 दिखा इसलिए मैंने दोनों नोटिफिकेशंस आपके सामने ठीक है ओके नाउ लेट्स गो टू द अदर वंस नाउ लेट अस दिस इज नेशनल असेंबली वुमेन एंड नॉन मुस्लिम्स नाउ आई कम टू द प्रोविंशियल असेंबलीज अब आप इसका ब्रेकडाउन भी दीजिए ना ये जो 8 किसको गई सीटें जी कौन सी पार्टी को जी तो अब ब्रेकडाउन ठीक ओके ये अगर आप अपने कुलीग को देते वो जब तक ब्रेकडाउन करता रहे नहीं नहीं मेरे पास ब्रेकडाउन है सर क्योंकि फिर वो आपके मुखालिफ होंगे ना हाँ वो आपके मुखालिफ होंगे ना जिनको सीटें गई हैं यकीन जी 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 वो मैंने लगाया हुआ है ब्रेकडाउन सर इफ योर लॉर्डशिप में काइंडली सी अगर आप ये एक पेज देख लें वो पूरा नेशनल असेंबली का गिवन है पेज 194 पे मेन पेपर बुक जी मेन पेपर बुक मेन पेपर बुक ये नेशनल असेंबली का है जी नहीं दोनों है नहीं ये नेशनल असेंबली का है फॉर बोथ रिजर्व सीट्स एंड नॉन मुस्लिम्स पहले मैं आपको पूरा दे देता हूँ और फिर मैं आपको दो कॉलम्स में आपने बनाए ना जी नेशनल असेंबली वाला भी हम कर रहे हैं जी नेशनल पार्ट ऑफ द कॉलम ठीक है सर ये जो प्रोविंस वाइज है ना ये नेशनल असेंबली की सीट्स हैं बट दे हैव बीन ब्रोकन डाउन इन टर्म्स ऑफ प्रोविंसेस 194 फिर ये प्रोविंस पार्टी वाइज रिजर्व सीट्स हैं और देखिए ना करें सर लेट्स फिनिश नेशनल असेंबली देन वी गो टू द प्रोविंसेस नो नो जस्ट शो अस वी हैव अंडरस्टूड 22 और 23 सीट्स ऑफ नेशनल असेंबली अकॉर्डिंग टू यू यू शुड गेट जी Who has actually got them pursuant to the order of the impugned judgment? जी. Tell us which parties are those, जी. the beneficiaries. जी. जी. Sir, the beneficiary parties are. Yeah. The... MQM. वो नंबर बताते हैं. MQM got 2. उसको इतने मिले. MQM got how many? Sir, MQM has 1. MQM got 1. GK. Okay, now next comes. And I assume this is in Sindh. Yes, my lord. G. Then I presume PMLN, People's Party. मैं फिर पंजाब में अगर आ जाऊं, तो People's Party को इसमें
नेशनल असेंबली में आप अभी नेशनल असेंबली बचा जी जी नेशनल असेंबली लेकिन वो ब्रेकडाउन होता है प्रोविंस वाइज जो पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस हैं उनको 2 मिली हैं ठीक और जो पीएमएलएन हैं उनको 9 मिली ठीक ये तब भी 20 तो नहीं हो रही ना आपके डिस्प्यूटेड सीटें 11 हो गई खैबर पख्तूनख्वा पे मैं भी चल रहा हूँ खैबर पख्तूनख्वा रहते सर अब अगर खैबर पख्तूनख्वा पे आ जाएं हम इसमें पीएमएलएन को मिली है 1, 2, 3, 4 चार एंड जेयूआई पाकिस्तान को मिली है 2 एंड सर वो पाकिस्तान जेयूआई पाकिस्तान है सेम पार्टी जी ठीक इनको कितनी मिली इनको मिली है 2 एंड पाकिस्तान पार्लियामेंटेरियंस को मिली है पीपीपी जी 2 जी खत्म हो गए जी अब अगर प्रोविंसेस में आ जाएं हम कौन सा आप ले रहे हैं सुबह पहले पूरी 20 नहीं जी अगर सिंध अगर सिंध ले लें सर पहले ठीक है प्रोविंशियल असेंबलीज ठीक सिंध 20 हो गई अच्छा सर ये नेशनल में 20 बताई हैं आपने भी जी ये 20 की बता दी आपने बाइफर्केशन जो दी 20 सीट्स बनती हैं बाकी 22 या 23 को मैच तो कर देना सर वो माइनॉरिटीज आप करेंगे ना ये मैंने आपको नेशनल उसकी बताई है रिजर्व सीट्स वुमेन की 3 आप ऐड कर दें नॉन मुस्लिम्स की तो माइनॉरिटीज किसको मिली है वो 2 जो है आपने 2 या पहले इसको पूरा करें उसके बाद जी जी माइनॉरिटीज ले लेते हैं सर वो किसको गई जी सर वो मिली है पीएमएलएन को 1 जी 1 जेयूआई पाकिस्तान को और 1 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस को अच्छा हम इलेक्शन कमीशन से पूछेंगे कि 22 हैं 23 वो बाद में सवाल जो भी इलेक्शन कमीशन आई फाइल्ड बोथ द नोटिफिकेशंस वो सवाल आपके छोड़ रहे हैं चेक करके बता लीजिएगा कौन इलेक्शन कमीशन को रिप्रेजेंट कर रहा है आप कर रहे हैं आप कर रहे हैं तो प्लीज समवन शुड गिव प्लेस दोज हु ही इज अ काउंसिल इन द केस ही गेट्स प्रायोरिटी यू डोंट हैव अ प्लेस टू सिट ओके चलिए इफ यू आर कंफर्टेबल यू आर कंफर्टेबल ठीक है सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए